kind of preaching. These days methods have changed, but still it's good to have a conversation, it's good to hear from you, it's good to understand your feelings, your needs. So that's how it will be. Please feel free to stop me anytime, ask me anything you want to know, and get clarifications from you. Okay, is that clear? Okay, and you all can hear me, I believe. The audio system here is good enough. Okay then. So, there are a lot of ways to start. I mean, I will be speaking about myself, my experiences and all that. We will just ramble, we'll think about the education system, the way the world will proceed as I can see it from my own and things like that. First, for the teachers here, you know, doing a wonderful job. This is one of the noblest professions. I have been a teacher myself before I came into this profession. I was teaching in a school, I taught in a college, and then now I am into non-formal science education. So teaching has been my passion for the past 35 to 36 years now. And I must have interacted with thousands and thousands of students during this period. And one thing that strikes me is that we go by a curriculum, a syllabus. Aap logon ka syllabus hai na? Curriculum hota hai. Ye karna hai, ye complete karna hai, saal mein ye complete. Ye aata hai exam. Is tarike ka hota hai na? So this is what teachers try to do. But what are we teaching you for? I mean, when I was young, when I was your age, when I was in school, I passed class 10 in 1980, some 42 years back. And many things that were taught to me very seriously at that time by my teachers. And we spent the whole night, you know, memorizing all that, a lot of things. Most of them are not useless. And nowadays things are changing so fast that within 4 to 5 years चीजें पूरी तरह से बदल जाती हैं. तो हम करिकुलम्स बदलते नहीं हैं, 20 साल में एक बार बदलते हैं. तो क्या हम लोग सिखा रहे हैं आप लोगों को, और हम जो सिखाते हैं उसको लेकर आप किस हद तक आगे बढ़ सकते हैं दुनिया में, कहाँ तक काम आएगा ये सब, ये तो हमें एक बार काफ़ी सीरियसली सोचना पड़ेगा. मैं देख रहा हूँ कि आप में से बहुत लोग, देखिए हमारे जनरेशन में ये था कि क्लास 10 के बाद हम लोग ये रिस्ट वॉच पहनते थे, समय देखते थे. समय देखने के लिए ये था हमारे पास. आई डोंट नो आप में से कितने लोग घड़ी पहनते हैं. उन दिनों में एक रिवाज भी थी कि क्लास 10 पास हो गया बच्चा तो घड़ी दे देते थे गिफ्ट के रूप में, पिताजी या कोई घर में बुजुर्ग कोई घड़ी दे देता था गिफ्ट. तो बड़ा हो गया बच्चा घड़ी पहन के अभी कॉलेज जाएगा नहीं जाएगा. आप में से मेरे बच्चे तो घड़ी नहीं पहनते, रिस्ट वॉच तो पहना नहीं जाता आजकल. बोलते हैं एक सिंगल फंक्शन डिवाइस है. दिस इज दी थॉट ऑफ यंग पीपल, और ये सच है, सिंगल फंक्शन डिवाइस. अब समय देखने के लिए एक कोई हाथ में घड़ी, लिखने के लिए एक कोई पेन, एक पेपर, एक बुक, और म्यूजिक सुनने के लिए बड़ा ग्रामोफोन, इंस्ट्रूमेंट, स्पीकर, इस तरह के कितने तो चीज होते थे घर में. अभी तो बहुत चीज़ें हैंड हेल्ड एक डिवाइस में आ जाता है, स्मार्टफोन जो है हमारे पास. दिस हैज अ लॉट ऑफ थिंग्स. ये अगर हाथ में हो तो फिर और किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है. हो सकता है स्कूलों की ज़रूरत ना पड़े आने वाले दिनों में, पता नहीं मुझे, लेकिन ओनली फॉर नॉलेज दिस इज यूजफुल. बट फॉर ह्यूमन इंटरेक्शन, टू लर्न हाउ टू इंटरेक्ट विद अदर ह्यूमन बीइंग्स, कमिंग टू स्कूल, talking to friends, learning from teachers becomes very important. ये दो साल जो गुजरे, दो साल में जो कोविड के वजह से घर में बैठ के बहुत सारे बच्चे, खास करके छोटे बच्चे, क्लास 5 से लेके क्लास 8, 9 के बच्चे,
दो साल में घर बैठ के अभी सोशल इंटरेक्शन की एक जो है बात ही खत्म हो गई। अब कह रहे हैं कि स्कूल जा ही नहीं, ऑनलाइन क्लासेस ही हैं तो, और बहुत कुछ तो इंटरनेट में अवेलेबल हो ही जाता है, तो इस तरीके से क्यों ना हम लोग पढ़ें। स्कूल्स आर वेरी इम्पोर्टेंट फॉर ह्यूमन इंटरेक्शन बिकॉज being human is something special. Only humans, this is, you have an Atal Tinkering Lab here and today is the community day. And you know what makes us special as human beings? Have you thought about this? Kabhi soche hain aap, hum insaan hai, koi aur kahin janwar hai, koi gaay hai, kutta hai, billi hai, hum mein farak kya hai? Kabhi soche hain aap? कुछ विचार है आपके मन में, कुछ कहना चाहेगा कोई? वी आर सोशल एनिमल्स एंड वी लाइक टू लिव इन अ कम्युनिटी। और कोई विचार किसी के मन में? हाँ, दे कैन एक्सप्रेस देयर इमोशंस वेरी इजीली। ओके, और कुछ? और कुछ जी? हाँ बताइए। मास्क अभी थोड़ा उतारे दीजिए ताकि ओके ओनली ह्यूमंस कैन लर्न। हाँ देखिए, हाँ दे आर ऑलवेज लुकिंग फॉर समथिंग न्यू, सम न्यू एक्सपीरियंसेस, सम न्यू। हाँ हाँ बताइए बेटा, बताओ। दे डेवलप द सोसाइटी, दे आर द पीपल हु कैन डेवलप, डू समथिंग टू डेवलप द सोसाइटी। अदर एनिमल्स कैन ओनली यू नो लिव इन द सोसाइटी। हाँ बेटा, we are well mannered, well mannered, okay, I mean socially structured kehte hain usko, ek social structure hai jisme hum log rehte hain. Ha ha beta, so humans can understand and innovate, understand and innovate, understand and innovate, yes. To main kuch mere vichar ya mere vichar nahi hai, dekho ke aadmi jab baal pak jate hain to apne vichar khatam ho jate hain, dusron ke vichar aa jate hain humme, है ना? अपने विचार तो बच्चों के मन में आते हैं, बड़े अच्छे फ्रेश हैं थॉट्स, आपकी के मन में आते हैं। हम लोग दूसरों के विचार हमारे दिमाग में भर गया है, जगह नहीं है, खाली नहीं होती। तो बात ये है, देयर आर वन और टू थिंग्स विच डिस्टिंग्विश ह्यूमन बीइंग्स। एम आई होल्डिंग द माइक करेक्टली? सुनाई दे रहा है ना? अदरवाइज यू कैन स्टॉप मी एनी टाइम। तो ह्यूमन बीइंग्स are the only animals who can cooperate with each other in very large numbers and for a large variety of tasks. अब मैं इसके बारे में थोड़े विस्तार से बताता हूँ। अब मधुमक्खी है, हनी बीज, they collaborate in large numbers, करते हैं कि नहीं? Thousands of honey bees इकट्ठे आते हैं एंड दे कैन वर्क टुगेदर, कर सकते हैं। बट देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन हनी बीज एंड ह्यूमन बीइंग्स। अच्छा, क्या, व्हाट इज दिस डिफरेंस? हनी बीज कैन कोऑपरेट, दे कैन कम टुगेदर ओनली टू गैदर नेक्टर एंड मेक हनी। दे कैन नॉट कम टुगेदर एंड सेट अप एन अटल टिंकरिंग लैब, दे कैन नॉट फॉर्म अ पॉलिटिकल पार्टी, दे कैन नॉट मेक अ मूवी। Okay, can they do anything else apart from making honey? Lot of honeybees can come together and they can work very, very efficiently, just like human beings, but only for one task. Okay, and for, you know, कितने हजारों साल से ये वो करते आ रहे हैं, नया कुछ उन्होंने सीखा है। चलिए आज तो शहद बना लिए, कल कुछ और ही बनाते हैं, परसों कुछ और ही बनाते हैं, ये बात तो होती नहीं है। They cooperate in large numbers just like human beings, lekin they cooperate only in one task. Some higher animals, say monkeys, apes, these kinds of animals, dogs, they come together, they can do 4, 5, 6, 10 different tasks. They can do alag alag tasks, they can do, but they can come together only in maybe maximum batch of 50 or so, 100 में। उससे ज़्यादा आप लोग देखे हैं कि जैसे
हमारे देश में 140 करोड़ लोग हैं अभी, ये 140 करोड़ बंदर इकट्ठे होके कुछ करते हुए आप देखें, करते नहीं है, है ना। 140 करोड़ मधुमक्खी इकट्ठे होते होंगे लेकिन करते सिर्फ एक काम, चार छह काम करने जो लायक जानवर हैं वो 10-20 में इकट्ठे होते हैं। ह्यूमन बीइंग्स आर दी ओनली क्रीचर्स हु कैन कम टुगेदर इन लार्ज नंबर्स, ह्यूज नंबर्स, विदाउट एनी लिमिटेशन। 800 करोड़ लोग से ज्यादा है आज, अराउंड 800 करोड़ अभी पहुंचा नहीं है, 800 करोड़। और कितने अलग अलग तरीके में हम लोग कोऑपरेट करते हैं एक दूसरे से, सोचे हैं आप लोग कभी? ये जो शर्ट मैंने पहना है आज, या आप लोग जो जूते पहने हैं, जो भी जिस पर्सन बैठे हैं, तो ये किसने बनाया? हु मेड दिस शर्ट, ये फैब्रिक ऑफ दिस शर्ट, ये टेक्सटाइल कहाँ बना, कौन बनाया इसका मटेरियल, जो ये वेयर डिड इट कम फ्रॉम, कॉटन या जो भी हो, पॉलिएस्टर हो, कहीं कोई बनाया, कहीं कोई कुछ किया, कोई दर्जी काटा इसको, कोई सिलाया, कोई बेचा, है ना। हाउ मेनी पीपल वर इन्वॉल्व, आई डोंट इवन नो एनी ऑफ देम। मैं तो दुकान में गया, एक शर्ट खरीद लिया बस। अब आप लोगों को कुछ चाहिए, एक कोई मोबाइल फ़ोन चाहिए, आपको पता भी नहीं है कहाँ से आया कुछ, कहीं गए एक मोबाइल फ़ोन ले लिए, मकान ले लिए, कौन मजदूर बनाया, कौन मिस्त्री आया, कौन पेंटर, कौन इलेक्ट्रिशियन, कौन प्लम्बर। सो एवरीबॉडी एवरीवेयर ऑल ओवर द वर्ल्ड इज वर्किंग एट समथिंग विच विल अल्टीमेटली सर्व एवरीबॉडी। दिस इज वन थिंग दैट मेक्स ह्यूमन बींग्स स्पेशल। दिस स्किल वी डेवलप इवेंचुअली ओवर 40-50-60,000 ईयर्स एंड दैट हैज व्हाट हैज ब्रॉट अस टू दिस लेवल ऑफ डोमिनेंस इन द वर्ल्ड। वी आर नॉट डोमिनेटिंग द एंटायर वर्ल्ड, है ना, सबके ऊपर एक दबदबा है इंसान, कोई जाते रहते हैं, कुत्ता आ गया, ऐसे कर दिया तो कुत्ता भाग गया, ये क्यों डरते हैं? बड़े बड़े जानवर डरते हैं हमसे, हाथी डरते हैं, शेर डरते हैं हमसे, इसलिए डरते हैं क्योंकि हम एक हैं। तो हम एक बनकर बहुत नुकसान भी धरती को पहुंचाते हैं, डू अ लॉट ऑफ हार्म ऑल्सो, यू नो अबाउट क्लाइमेट चेंज, यू नो अबाउट द वॉर्स दैट वी फाइट, यू नो अबाउट लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन दैट वी डू, पोल्यूशन, कितने तो गलत भी काम करते हैं इकट्ठे मिलके। तो लेकिन अकल भी है, वी कैन थिंक, वी कैन रीसेट थिंग्स, वी कैन कम बैक टू नॉर्मलसी, ये भी हम लोग कर सकते हैं इकट्ठे बैठ कर। सो वाई कैन ओनली ह्यूमन बींग्स डू दिस, वाई नॉट एनिमल्स? कभी सोचा है? हाँ बेटा बताओ। ओके बट वाई कांट दी अदर एनिमल्स डू दिस? अदर एनिमल्स इफ दे ट्राई यू थिंक दे कैन नॉट डू दिस? प्लस हम लोग कितना भी कोशिश करके जो है ये जो नेक्टर क्या बोलते हैं उसको, फूल से जो निकलता है उसका शहद तो नहीं बना पाएंगे हम ना, बना पाएंगे ऐसा नहीं बना पाएंगे, केमिकली कुछ बड़े फैक्ट्री खोल के कुछ बना पाएंगे उसमें, लेकिन मधुमक्खी उसको बना रहे हैं विदाउट एनी फैक्ट्री, विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट। तो व्हाट एल्स मेक्स ह्यूमन बीइंग स्पेशल, कोई कुछ कह सकता है? नॉलेज तो एक है, नॉलेज एक है, यस। That is something which I also told, but why can't other animals do this? This is the question. So because they are made for that, their mentality tells them to just take nectar for from years to years, they're coming. Okay. I mean our brain is better, you say? Is that the reason? See, one reason, now it's not just biologists and scientists who study human beings. Sociologists study human beings, historians study human beings. There are a lot of ways of studying human beings and human behavior. तो ये देखा गया है कि कहानियों पे विश्वास करना, believing in something,
समझ रहे हो, इट्स एन इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. बिलीविंग इन समथिंग, अ कॉन्सेप्ट, एन एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट, एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट समझ रहे हो, ये सिर्फ इंसान कर सकता है. मैं आपसे बोलूं कि ये इस तरीके से रहना है, बी काइंड, कंपैशनेट, किसी को नुकसान मत पहुंचाओ, ये करो वो करो, ये हमारा धर्म है, ऐसे मैं कह देता हूं तो मैं एक धर्म का स्थापना कर दिया, है ना. ये एवरी रिलीजन इज अ स्टोरी विच आई हैव सोल्ड यू एंड सो यू हैव बिकम फॉलोअर ऑफ दैट रिलीजन. मनी, पैसे, मैं एक 100 रुपये का नोट किसी को देता हूँ, अनजान आदमी, मैं रास्ते में कहीं आते वक्त दिल्ली से यहाँ तक आते वक्त एक गाड़ी रोक के 100 रुपये का नोट दिया, बोला शिकंजी दे रहे, बोला शिकंजी दे रहे, मैं लेके पी लूँगा वो 100 रुपये का नोट नहीं देगा. 100 रुपये का नोट क्या है, कागज का टुकड़ा है, उसका कोई वैल्यू है. मैं कभी कोई किसी को ये बंदर कोई ये खा रहा होगा, मान लो केला, मैं बंदर के पास गया, 100 का नोट दिया, बंदर मुझे एक केला दे दिया, बंदर देगा क्योंकि बंदर से नोस दैट देयर इज नो वैल्यू इन दैट पीस ऑफ पेपर, देयर इज नो वैल्यू इन दैट पीस ऑफ पेपर. वाकई में डज अ 100 रुपी नोट हैव एनी वैल्यू? नो, बट बिकॉज वी ऑल एग्री आई सेल अ स्टोरी, द गवर्नमेंट सेल्स अ स्टोरी कि ये 100 रुपये का नोट है, इसका ये वैल्यू है, इसका ये मिलना चाहिए, वो मिलेगा. ये दिस स्टोरी वी आर ऑल कलेक्टिवली वी आर बिलीव, हम सब इस पर विश्वास करते हैं, तब जाके काम चलता है. इस तरह की बहुत कहानियाँ हैं मेरी, ये कोई 10-12 साल आपको पैसे खर्चा करके स्कूल में पढ़ लिए, आपको आखिर में एक CSE का सर्टिफिकेट मिलेगा और बोला जाता है कि ये सर्टिफिकेट आप ले जाइए कॉलेज में आपको सीख दो, आप लेके चले जाते. आपके 10-12 साल 13 साल जो खर्च हुए स्कूल में, जितने पैसे खर्च हुए, रिटर्न में आपको नॉलेज तो ज़रूर मिला, लेकिन आपको क्या मतलब प्रमाण पत्र मिला, पेपर मिला, यू ट्रस्ट दैट पेपर, यू टेक इट आउट, गो टू अ कॉलेज, यू गेट अनदर पेपर, यू टेक दैट पेपर एंड यू गो टू यू नो सम फैक्ट्री सम प्लेस, give that paper, they give you a job. Everybody trusts that piece of paper. CBSE certificate पे सब तो कॉलेज वाले विश्वास करते हैं और कॉलेज के जो दिल्ली सर्टिफिकेट पे दसें विश्वास करती हैं और वो पैसे के ये देते हैं, पेपर के टुकड़े देते हैं आपको महीने के एंड में, उसका आप विश्वास करके ले कर रख लेते हैं, महीना भर मेहनत करके वो दुकान में देते हैं, कुछ मिल जाता है. दिस काइंड ऑफ कोऑपरेशन, this ability to tell stories and collectively believe in stories is what makes this cooperation possible. This cooperation in a lot, in a variable, thousands of variable activities amongst 800 crore people of the world is possible because of this belief, implicit belief, trust in certain what I call stories. It may be stories, you may give it another name, whatever. So these are certain things that make human beings special. Now, having said this, you know that human beings have been around at least for 40,000 years now, and we have been, madam will correct me if I'm wrong, or the student as well, it's at least 40,000 years of being, as Homo sapiens. Or what did we do first as human beings, as a collective activity? What did we do? I will tell you that so that you don't get confused. We learned to control fire. Do you agree? Aap sune honge ye baat. We learned to control fire. Not that we discovered fire or invented fire. There were fires, forest fire, deer, deer, kai kabhi kuch bhi hota tha. But we learned how to use fire for our own purpose. For light, for heat, for everything. We learned how to control fire. Very important, and in fact the first special, let me say, invention that we did is that of control of fire. उसके बाद हम लोगों ने क्या किया? We made tools. What are tools? वैसे ही अभी आप देखेंगे तो बाकी दूसरे जो जानवर हैं
कुछ पड़ा है यहाँ पे, डंडा पड़ा है उसको लेके एक आम को गिराएंगे पेड़ से, या फिर और कुछ करेंगे उस तरीके से. बट ह्यूमन बीइंग्स कैन पिक अप अ स्टोन और स्टिक, दे कैन मेक अ स्पेशल टूल, उसको घिसते हैं, उसका जबर करते हैं करके, इन द फॉर्म ऑफ एन औजार टूल दे मेक इट एंड यूज इट फॉर सम स्पेशल पर्पस. सो इन्वेंशन ऑफ टूल्स इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट. थर्ड, आफ्टर इन्वेंटिंग टूल्स दे यूज इट फॉर हंटिंग, दे किल्ड एनिमल्स एंड ऑल दैट, एंड देन दे ट्रैवल ऑल ओवर द वर्ल्ड. दे कुड बी फाउंड इन द आर्कटिक अंटार्कटिक रीजन्स, दे कुड बी फाउंड इन वेरी हॉट रीजन्स नियर द इक्वेटर. तो दे हैड टू कवर देमसेल्व्स. सो दे लर्न टू यूज द हाइड्स, द स्किन्स ऑफ एनिमल्स एज क्लोथिंग, है ना, यू एग्री? तो इसके बाद व्हाट वुड हैव कम नेक्स्ट लॉजिकली, आप लोग बताइए. नाउ आई हैव टोल्ड यू द फर्स्ट टू थ्री इन्वेंशंस, देन इन्वेंशन ऑफ व्हील, यस वेरी गुड. और कुछ सर? सिविलाइजेशन. सिविलाइजेशन, ओके, यस. एग्रीकल्चर, ओके. देन आई मीन इन दिस सीरीज आई एम सेइंग फायर, टूल्स, क्लोथिंग, then he said wheel, civilization, agriculture, then factories. Factories, okay, medical facility, medical care, yes, shelter, okay, okay, anything, yes, yes, rearing of animals, pardon, rearing of animals, rearing of animals, animal husbandry, okay, ah yes, there, back then uncha boliye jana, development of technology, okay, yes, okay, okay. But even with hunting they did that, and this made it you know easier, yes. Automobiles came much later, but yes, that was also there, yes. Technology, somebody said technology also. Marketing, okay, okay, marketing. Now shall I tell you, none of you said this, but let me give you the correct answer. The fourth thing that human being did was to make a flute, bansuri. You know that? A 40,000 year old flute was found. It was made using the bone of some dead animal. उसमें होल्स ड्रिल करके आप ब्लो करते हैं तो अलग अलग किस्म की आवाजें उसमें से आती हैं. तो दिस वॉज द फोर्थ ओल्डेस्ट थिंग आफ्टर चार्ड मीन्स फायर कंट्रोल. ये हमें पता चला जब कुछ जली हुई चीज़ें मिली हमें, हाइट्स मिले, कपड़े कार्बन डेटिंग करके उनका पता चला. कार्बन डेटिंग क्या है आपके टीचर बताएंगे आपको, बाद मैं नहीं बताऊँगा इसमें ज़्यादा नहीं मिला आपका. तो उसके बाद मैं क्या तीसरा पूछ ले रहा था, जो What did they do? और ये कुछ कह रहा था ना, टूल्स, वी हैव फाउंड टूल्स ऑल्सो, ओके. चौथा जो आप बाय डेटिंग या फॉर द ओल्डेस्ट थिंग दैट वी हैव फाउंड इज अ फ्लूट. तो ये आपको अजीब लगा ये सुन के, कुछ लोगों को तो अच्छा अजीब लगा होगा, बांसुरी क्यों कोई बनाएगा, घर नहीं है कुछ और कुछ भी नहीं है आपके पास, बांसुरी क्यों कोई बनाएगा, है ना? हाँ, not I don't know, I don't know, maybe to communicate, maybe, maybe that could be one of the reasons, yes, to take the attention of some animals, use for, okay, to grab the attention of animals, huh? For entertainment, for entertainment, okay, that is an interesting answer, yes, ma'am. Okay, as an exercise for the brain, doing some experiment, yes? To impress someone. To impress someone, okay. Could be, these are all, you know, the last two or three answers I heard are all meaningful. They are, I mean, it gives a sense. But the idea is that you have heard this
term, necessity is the mother of invention. Have you heard this? किसी चीज की जरूरत हो तो कुछ बना देते हैं, है ना? Necessity is the mother of invention. But necessity need not always be the mother of innovation. Innovation, जो आप लोग ये अटल टिंकरिंग लैब में करते हैं या जो भी करते हैं, मैं भी इस देख रहा था, मैडम दिखा रही थी मुझे, पार्किंग अटेंडेंट नज़दीक जाते ही कुछ ट्रैश बिन खुल जाता है, ये आप लोगों ने बनाया यहाँ पे पिछले कुछ दिनों में, तो इसकी क्या बहुत ज़रूरत थी हम लोग जाके उसको खोल के ट्रैश नहीं डाल देते उसमें? पार्किंग के लिए कोई या किसी आदमी से हम नहीं काम उससे करवा सकते थे? तो ये हम लोगों ने क्यों बनाया? अगर म्यूज़िक या मतलब ब्रेन को एंगेज करके रखना या किसी को अट्रैक्ट करना या एंटरटेन करना या कुछ करना हो, तो ये ऐसे क्यों किसी जानवर के हड्डी को लेके उसमें छेद करके उसमें, पहले तो सोचता भी नहीं है कि मैं कुछ चीज़ लेके उसमें छेद करूँ और उसमें हवा फूकूँ तो ये इस तरह की आवाज़ निकल के उसमें से आए, कोई म्यूजिक आए, समथिंग, सो दैट मे नॉट अकर टू यू एट ऑल. कुछ करके देखा, कुछ बन के निकला, है ना? सो नेसेसिटी मे बी द मदर ऑफ इन्वेंशन, बट इनोवेशन डज नॉट रिक्वायर एनीथिंग एक्सेप्ट मे बी अ सेंस ऑफ क्यूरियोसिटी. करके देखते हैं क्या होता है. ये कुर्सी को उल्टा रख के उस पर बैठ के देखते हैं क्या होता है, है ना? कुछ भी करके देखते हैं. लेट अस डू समथिंग अनयूजुअल जो अब तक नहीं किया गया, देखते हैं क्या निकल के आता है उसमें से. ये विचार इंसान के मन में जब आता है, और इसका फायदा क्या है इनोवेशन का, बताइए, अभी बता सकते हैं इनोवेशन का फायदा. आई लास्ट यू वन अनदर रिलेटेड नॉट रिलेटेड और वट एवर. अभी आजकल हर जगह बहुत ज़्यादा क्या यूज़ होता है, ये मोबाइल फोन भी उसका एक रूप है. क्या यूज़ होता है बहुत ज़्यादा, क्या यूज़ होता है ऑनलाइन क्लासेस में, क्या यूज़ करते थे आप लोग? लैपटॉप, इंटरनेट के लिए इंस्ट्रूमेंट चाहिए था ना, जैसे उन्होंने कहा लैपटॉप कंप्यूटर, हाँ, बट इन जनरल यू दी स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट वॉज अ कंप्यूटर. ओके, एंड कंप्यूटर केम मच लेटर. कहाँ वो फायर का वो यूज और कहाँ लैपटॉप, है ना? अब ये कहानी में थोड़ा आगे लेके जाते हैं, ये फ्लूट का, आई विल नॉट टेक मोर टाइम. ये फ्लूट से क्या पता चला, जब एक होल उसमें ऐसे ही जब बजाए हड्डी को, जब बजा दिया तो एक आवाज़ उसमें से निकली, तो एक छेद डाल के उसको बंद किए खोले, बंद किए खोले, दो किस्म की आवाज़ें निकली, दो छेद, तीन छेद, चार छेद, है ना? तो वॉट हैपन, पीपल अंडरस्टूड दैट By doing something, you can control certain things. ठीक है ना? तो इस तरीके से अगर हम उंगलियों से ही ना बंद करके कुछ और करके उसको कोई उसके ऊपर बटन वटन लगाए, the flute improved slowly. I am just fast forwarding the whole story. I am not talking about the whole 50,000 year story. अभी ये क्लैरिनेट, सैक्सोफोन वगैरह आप देखे होंगे, ऐसे दबा के बजाते हैं, बैंड वाले बजाते हैं शादियों में, तो वो एक ऐसे बजा बजा के. अब किसी के मन में ये विचार आया कि इसको वाई नॉट ऑटोमेट दिस, हम हाथ से इसको क्यों बजाएं, हम इसको दबाने के लिए छोड़ने के लिए कुछ ऑटोमेटिकली कुछ करें, तो कुछ मशीन बना के हम लोग उसको चलाएं. उसके बाद ये मिडल ईस्ट में बगदाद में कुछ दो तीन भाई बन के क्या किए, दे मेड अ काइंड ऑफ अ सिलेंडर. उस सिलेंडर समझते हैं आप, उसमें दे मेड सम यू नो होल्स एंड ऑल दैट, एंड व्हेन दैट वाज रोटेटेड दैट ऑटोमेटिकली पंच्ड सम कीज एंड सम म्यूजिक वाज मेड. टाइपराइटर आप लोग देखें, आजकल कीबोर्ड है, पहले टाइपराइटर हुआ करता था. आप टाइप करते थे पेपर में, लेटर्स आते थे अपने, तो कोई सोचा कि अगर एक बटन दबा के एक म्यूजिकल नोट निकलता है, तो एक बटन दबा के ए लिखा जाए, दूसरा बटन दबा के सी लिखा जाए, तो ये विचार भी लोगों के मन में आया. ये फिर ड्रम से म्यूजिक बजाने का विचार भी निकल के आया,
अब ड्रम जो है बनाना थोड़ा महंगा है, मुश्किल है, तो फ्रांस में किसी ने कार्ड, एक छोटा कार्ड, पोस्ट कार्ड, कार्डबोर्ड का टुकड़ा, उसमें छोटे छोटे होल्स अलग अलग बनाए, ये कार्ड डालो तो कुछ, ये गाना बजेगा वो कार्ड डालो तो कुछ, और गाना बजेगा ये डालो, ये हो गया। तो कोई एक जैकार्ड फ्रेंच में ही था, अब कार्ड डाल के अगर अलग अलग, देखिए पंच करके म्यूजिक निकलता है, पंच करके लेटर भी आते हैं पेपर में, तो पंच का ये कार्ड डाल के अगर म्यूजिक होता है तो कार्ड डाल के कुछ और क्यों ना करें। सो ही मेड व्हाट आर कॉल्ड एज जैकार्ड लूम्स। जैकार्ड लूम्स आर, यू नो इट इज अ लूम, एल ओ ओ एम, कपड़े बनते हैं उसमें, तो कार्ड बना के उसमें रख दो, वो एक डिज़ाइन का एक कपड़ा बन गया। आज भी जैकार्ड ब्लैंकेट वगैरह ये दरिया मिलती है ना, जैकार्ड रूम में बने हुए, एक कार्ड डाल दो इस डिज़ाइन का, एक बन के निकल गया। तो इस तरह का जो है ये इसके बाद क्या हुआ, व्हाट इज द फर्दर प्रोग्रेस आफ्टर दैट। दिस कार्ड वॉज यूज बाई हॉलरिथ इन USA टू एन्यूमरेट द सेंसस। सेंसस पता है आपको, सेंसस में क्या होता है? पहले मैं सुनता था जब हम लोग स्कूल में रहते थे कि फ्रंट बेंचर्स बड़े एक्टिव रहते हैं, बैक बेंचर्स चुपचाप बैठे रहते हैं, आजकल तो यहाँ तो मैं देख रहा हूँ कि बैक बेंचर्स जवाब दे रहे हैं, फ्रंट बेंचर्स चुपचाप बैठे। ऐसा ये कब हुआ है? When did this evolution in education happen? Front benchers are keeping quiet and silent and back benchers are very active and answering. You want to answer this question? Yes? Okay, census is the record to count the number of people. How many people are here? If I want to count, then I will do a census. I will come here and I will count 1, 2, 3, 4, 5. If I want more details, male, female, where do you stay, what do you do, which class do you study, that kind of a thing is called census. अब 10-20 लोगों में आसान है, अगर लाखों लोग होते, करोड़ों लोग होते तो उनका census मुश्किल होता, तो उसका result निकाल के उसमें से कुछ मतलब निकालना बहुत मुश्किल होता है, उसके लिए you need some special machines. And Herman Hollerith, for the first time used these jacquard cards, जो वहाँ पे यूज होता था कपड़े बनाने के लिए, उसको यूज करके he enumerated and got some meaningful data out of the census. And later, when the first computers like ENIAC and such other पुराने जो computers बने थे उनके programming के लिए ये cards use होते थे, मैं यूज़ किया। When I was young, I have used punch cards to program a computer. उसके बाद कंप्यूटर का डेवलपमेंट हो गया, सब हो गया, सेम प्रिंसिपल हो के कहाँ से कहाँ पहुँच गए हम। फोर्थ इन्वेंशन ऑफ ह्यूमैनिटी, फ्लूट से लेके योर लैपटॉप, फ्रॉम अ यूजलेस इनोवेशन, यू डोंट इवन नो व्हाई समबडी मेड अ फ्लूट, एंड फ्रॉम दैट केम the computer which runs the whole world today, है ना? आप इंटरनेट में देख लेते हैं तो विश्वास करते हैं, that kind of a power. और वो विश्वास इंटरनेट पे करना, I told you right in the beginning, believing in a story, this is the way in which human beings are able to cooperate in such large numbers. So that all this came because of one man sitting somewhere, picking up a random piece of bone lying on the floor, punching through the holes in that and blowing air through that, and that slowly, that useless innovation which had no use at all absolutely, slowly it paved way to the whole modern world of communication. So why I told you all this is innovation is a unique activity which sometimes you might find is useless, does not contribute to your curriculum, because your curriculum is what will give you
that piece of paper, that certificate which will give you a job, which will feed you, which will look after you and your families in your old age. But why innovate? We did not innovate. We did not make useless things. If there is no need of doing something, don't do it. Right? That is the idea. But unless you do that, means. Unknown way we are doing something. Yes. Now it is useful for us. Yes. For music things. Yes. So that is how it happens. You do something today and maybe 1,000 years down the line, you don't know what it will lead to. You know what happened with Michael Faraday? Have you heard of Michael Faraday? His name. Michael Faraday, you have heard anybody? Because we used to study Michael Faraday when we were in school. He was the inventor of electricity. What he did, he didn't go around and invent electricity. He was doing something. He had a coil of wire lying somewhere and he moved a magnet, just he took a magnet and moved it like this. The coil of wire was connected to a galvanometer. Have any of you seen a galvanometer? Yes, sir. So when he moved the magnet like this from here to there, he saw that the galvanometer flicked it like this. So he was surprised. What happened? He again moved the magnet, he saw that it again moved. He then confirmed that when you move a magnet near a coil, which is made of a conducting material, a current is generated in the coil. It was a very interesting thing for him. Again, an innovation kind of a fruit, just like the Huawei. So he called a lot of people, big scientists, and showed. देखो मैं मैग्नेट मूव करता हूँ तो मैं ये गैल्वेनोमीटर फ्लिप करता हूँ तो तुम बड़े साइंटिस्ट थे बोले मिस्टर फैराडे ऑफ व्हाट यूज इज दिस क्या काम है और मैग्नेट को ऐसे कर रहे हैं उसमें ऐसा झटका खा रहा है क्या क्या काम है व्हाट ही आस्क्ड वाज वेरी इंपॉर्टेंट ही सेड सर ऑफ व्हाट यूज इज अ न्यू बॉर्न चाइल्ड एक जो बच्चा अभी पैदा हुआ अभी 10 सेकेंड पहले वो बच्चा क्या काम है उसको फेंक दे है ना काम करे नहीं है बच्चा मतलब 20-25 साल का हो गई तो काम करें कुछ छोटा बच्चा दो सेकंड का बच्चा क्या करे लेकिन वो बच्चा बड़ा हो के क्या बनेगा प्रधानमंत्री बनेगा नोबेल लॉरेट बनेगा या कोई क्या बनेगा हमें क्या बनेगा दिस इज व्हाट हैपेंस विद एन इनोवेशन व्हेन यू थिंक अराउंड व्हेन यू कीप डूइंग थिंग्स You do something, leave it there, it will incubate, somebody will find a new use for it, and eventually it will lead to a huge revolution. Aaj bina electricity ka kuch ho bhi sakta hai. Faraday magnet ko yahan se utar ke wahan rakhne gaya, all this, your light, your mic, your fan, everything happened because Faraday us din magnet ko yahan se utar ke wahan rakha. Agar nahi rakha hota to Maybe it would have come. I'm not saying electricity would not have come, but that was how it all started. I can tell 100 stories like this in which people unintentionally did something and huge, huge advances in the life of human beings came about. So, aap log ye samjhiye ki curriculum itself is not the most important thing. एक्स्ट्रा करिकुलम इज एज इम्पॉर्टेंट एज द करिकुलम जो इसके बाहर भी जो आपको करने का मन करता है आप लोग कीजिए उसको ठीक है ना कुछ लोग बोलेंगे अरे पागलपन है कुछ लोग बोलेंगे डिस्ट्रक्टिव काम कर रहा है जो भी करता है बहुत साइंटिस्ट डिस्ट्रक्टिव होते हैं थोड़ा कुछ डिस्ट्रॉय करके क्लियर भी क्लियर कर सकते कीजिए प्लीज कीप इनोवेटिव एंड डोंट थिंक दैट After finishing school, you should all join IIT, you should all join AIIMS, you should all become IAS. Because we are in this school, I'm sure MD and madam are not running a manufacturing model. We are not manufacturing class 12 students. Our teachers
are like gardeners. Each of you is an individual plant. So the teachers will nurture you in a way that you are growing. If you are a rose plant, you will be nurtured that way. Rose plant ke liye jo dena hai, wo teachers denge. And you will grow a rose. We need rose plants. We need mango trees. We need coconut trees. We need all kinds of things. So the model for education basically should be, this is for teachers today, a gardener's model, a horticulturist's model, and not a manufacturer's model. We are not manufacturing. कल के दिन ही आप लोगों को एक इंजीनियर आज से 5 साल बाद इंजीनियर बनना है, नहीं आपको नहीं बनना है. आपको बनना भी है तो आप 50 साल बाद भी इंजीनियर बन सकते हैं. आपको जो बनना है बनिए, लेकिन क्रिएट, इनोवेट, कीप थिंकिंग, कीप कोऑपरेटिंग विद पीपल. Do good to the world. That's all I tell you. Thank you so much for your time. It was a great pleasure. Be in touch with me through your madam. You can be in touch with me. You can ask me questions. Anytime you can send me mails. I will give her my card. So please come to the National Science Center and you can meet me, ask me questions. And keep inviting me, madam. Yes, I will come and keep talking to you. Thank you so much, madam. Thank you everybody once again.